आए हैं दीपनगर पटेहरा में। दीपनगर पटेहरा में आए हैं। ये गंगा की पानी, गंगा से ये नहर निकाली हुई है। इस नहर के बगल में हम आपके सम्मुख आए हैं। आप हमारे दोस्तों को, हमारे मित्रों को, और DAP और यूरिया लिए हुए हैं। ये सब किसान हैं। और हमारे तरफ थोड़ा कैमरा इधर करें, कैमरा मैन, हमारे मित्रों को ये दिखाएं झरना। ऐसे ही फैक्ट वीडियो हम आपके और आपको ये दिखाएं कि इस जगह पर जितना भी रोड के किनारे, कैमरा मैन थोड़ा सा इधर आए आप, जितना भी रोड के किनारे, नहर के किनारे रोड दोनों तरफ बनाई हुई है गवर्नमेंट। रोड के किनारे का ये वृक्ष दिखाइए। ये आम का वृक्ष है, करीब 100 साल पुराना। 100 साल पुराना। कहा जाता था कि पहले यहाँ भूतों का निवास होता था। यहाँ पर भूत लुक्कारो खेलते थे, आग से खेलते थे। और आज ये गवर्नमेंट यहाँ पर नहर बना दी है और नहर के किनारे हम आ गए हैं। और ये दोनों तरफ से गवर्नमेंट रोड बनाई है, नहर के राइट साइड और नहर के लेफ्ट साइड। और हम एक मिनट, थोड़ा सा कैमरामैन और इधर ले आइए। यहाँ पर ये रोड 200 साल पुरानी रोड है। गवर्नमेंट इसको पिच करा दी है। पहले कच्ची रोड थी, आज देख रहे हैं आप। कैमरामैन थोड़ा रोड दिखाएं हमारे मित्रों को। ये पक्की रोड है। और ये लिस्पिट, इस पेड़ को लिस्पिट कहते हैं। कैमरामैन थोड़ा सा हमारे मित्रों को ये दिखाइए। ये लिस्पिट का पत्ता है, ये लिस्पिट। ये बहुत मोटा पेड़ है। इसकी लंबाई बहुत बड़ी है, लेकिन इसकी मोटाई कम से कम चारों तरफ से अगर नापा जाए तो 10 फीट, 5 फीट राउंड में, और दोनों तरफ का लंबाई अगर नापा जाए तो 10 फीट इसकी लंबाई, मोटाई होगी इस लिस्पिट की। इसका कीमत कम से कम 5 लाख रुपया। मिर्जापुर जिले में इसका कीमत 5 लाख रुपया लिस्पिट की। और हमारे मित्रों को ये दिखाइए कि यहाँ की खेती यहाँ पर सरसों की खेती हुई है और गेहूं की खेती हुई है और जौ की खेती हुई है, और सब इसी पानी से सिंचाई होता है। और यहाँ पर आवागमन थोड़ा कम है। यहाँ पर सिर्फ गांव के लोग आते हैं और जाते हैं। ये देहात का स्थान है और बहुत ही रमणीय स्थान है। यहाँ पर पर्यटक लोग आते हैं घूमने के लिए। बहुत ही रमणीय स्थान है। आपको ऐसे ही फैक्ट वीडियो रास्ते में, आज हम जा रहे हैं, कल मामा की शादी में आए थे, लड़की की शादी में, अब जा रहे हैं बुआ जी के यहाँ। बुआ जी के यहाँ से होते हुए फिर घर जाएंगे। आपको रास्ते का हम आपको अच्छा चित्र दिखाते हुए आपके घर पहुँचेंगे। आइए दिखा दें कि ये पानी गंगा जी में से आ रहा है और ये गंगा नहर के नाम से जानी जाती है। और इसी पानी से सब जगह सिंचाई होता है। और ये थोड़ा जगह जगह पर बांध बनाकर इसमें फाल बनाए हुए हैं पर्यटकों को लुभाने के लिए, ताकि पर्यटक लोग यहाँ पर आते हैं और यहाँ का लुत्फ उठाएं और आनंद लें। और पानी कितना स्वच्छ और कितना सुंदर पानी है यहाँ का, और देख सकते हैं। और थोड़ा कैमरा पर नजदीक ले हैं। यहाँ का जो गुब्बार निकल रहा है पानी में गुब्बार दिखाएं हमारे मित्रों को। थोड़ा सा कैमरामैन नजदीक लाएं, पानी का गुब्बार दिखाइए हमारे मित्रों को। इसमें से गाज निकल रहा है। और फिर अब चल रहे हैं घर। आइए।